दोस्तों ये गाड़ी जो है कि FZ V2 बाइक है, देख सकते हैं। ये FZ का ये V2 मोटरसाइकिल है। इसमें जो समस्या है, जैसे ही हम एक्सीलेटर लेते हैं तो इसका साउंड जो है चेंज हो जाता है, गुई गुई करके आता है। आपको सुनाई दे रहा होगा। तो इस साउंड को हम कैसे ठीक कर सकते हैं उसके बारे में जानकारी देने वाले हैं आज। जो कि कोई भी मिस्त्री इसको कहेगा कि कहीं नहीं कहीं इसका बेयरिंग फूटा हुआ है, इसका इंजन खोलना पड़ेगा, तो हम इसको बिना इंजन खोले हुए इसका समस्या जो है ठीक करने वाले हैं। और इसका सब कुछ ठीक है, लाइट टाइट सब टोटल A to Z अच्छा है। और हम जो प्रॉब्लम इसमें निकालने हैं, जो कि हम अभी खोल के दिखाते हैं, तो हम यहाँ पर खोले हुए हैं और नट अभी आपको प्रॉब्लम सॉल्व करके और कैसे ठीक हुआ है इस गाड़ी का और उसके जानकारी के लिए फिर से साउंड लाए हैं। अभी साउंड जो है कि है इस बाइक में, इसको हम अब ठीक करते हैं। कैसे ठीक होगा, तो हम सबसे पहले मैग्नेट कवर को खोल लेंगे। 8 का पाइप से मैग्नेट कवर को खोल लेंगे। आप नहीं सोच सकते हैं कि इसका आवाज़ होता होगा इस तरह से। ये सिर्फ अटका के रखे थे 2 ही नट पर। और यहाँ पर लाइटिंग कॉइल है। यहाँ पर कहीं पर भी देखिएगा तो टॉर्च नहीं है, नहीं कुछ दिखाई देगा आपको। कुछ भी नहीं है इसमें। हम इसको अब खोलते हैं। हम इसको जैक से भी छुड़ा लेते हैं। नट तक खोल चुके हैं। इसको हम इसको अब हम चेंज करते हैं। ये जो है कि नया है और ये बाइक में लगा हुआ था, तो अब इसको हम चेंज करते हैं। उसके बाद हम फिर दिखाते हैं। इसको फिटिंग कर लिए नया वाला को, अब बाइक में फिट करते हैं। उसके बाद हम फिर स्टार्ट करके आपको बताते हैं। ये हमने तत्काल के लिए 2 नट कस के फिट कर दिए हैं। अब इसको स्टार्ट करते हैं और ये स्टार्ट हो गया। और सुन सकते हैं इसका साउंड जो है कि चेंज हो चुका है। बाइक वही है, साउंड जो बाइक का ठीक हो गया है। तो इस तरह से आपके बाइक में भी आवाज़ आता है। कोई मिस्त्री लोग बोल रहे हैं कि इंजन बनाना पड़ता है, या कोई मिस्त्री भाई लोग देख रहे हैं इस वीडियो को, आपको भी दिमाग में आया कि नहीं ये तो बेरिंग की आवाज़ है, कहीं टॉर्च हो रहा है फुट के। तो ऐसा कुछ भी नहीं है, कहीं भी टॉर्च नहीं हो रहा था। ये लाइटिंग कॉइल जो है कि ये जो पावर जो होता है, ऐसे मेरे ख्याल से उत्पादन में लाइन का कोई समस्या है, शॉर्ट सर्किट हो या कुछ भी हो, इसके वजह से इसका साउंड आ रहा था। ये हमने तिसारका बाइक जो है कि इस तरह का आवाज़ को ठीक किए हैं। तो आपको इस वीडियो में जानकारी कैसा लगा आप ज़रूर कमेंट करके बता सकते हैं। और इसी तरह के वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए, वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।